दोस्तों, क्या आपने कभी समंदर पर तैरता हुआ कोई शहर देखा है? हम बात कर रहे हैं अमेरिका के सबसे खौफनाक न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस अब्राहम लिंकन की। लगभग 1100 फीट लंबा ये वॉरशिप इतना विशाल है कि इस पर एक साथ 90 से ज्यादा फाइटर जेट्स तैनात रहते हैं। इसकी असली ताकत इसके 2 न्यूक्लियर रिएक्टर में छिपी है, जिसकी वजह से इसे 25 साल तक दोबारा फ्यूल भरने की जरूरत नहीं पड़ती। 5000 से ज्यादा सैनिकों का ये घर दुश्मन के लिए एक चलता फिरता किला है, जो पलक झपकते ही दुनिया के किसी भी कोने में तबाही मचा सकता है। क्या आपको लगता है कि ये दुनिया का सबसे ताकतवर जहाज है? कमेंट्स में अपनी राय दें और ऐसी ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।